सो गाइस देख सकते हो ये पूरे चट्टानों पे बर्फ जमी हुई है और ये है गुरुद्वारा लेक। ऑक्सीजन लेने में बहुत ही प्रॉब्लम होगा। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, केम छो। सो गाइस आई होप आप लोग बढ़िया होंगे। सो गाइस अभी हम 8,859 फीट ऊपर है और हमें जाना 18,000 फीट ऊपर, तो यानी कि 10,000 फीट ऊपर अभी और जाना है। तो फिलहाल तो मैं स्टे किया हूँ नॉर्थ सिक्किम लाचीन में। 5 बजे जाना है गुरुद्वारा लेक। अभी तो हम यहाँ से निकलेंगे, तो बिना टाइम वेस्ट के चलो फिर चलते, लेट्स गो। सो गाइस ये देख सकते हो दोनों साइड बर्फ है और यहाँ हमारा हाथ काम नहीं कर रहा है, पूरा सुन हो चुका है। A few moments later. फाइनली लाइफ में फर्स्ट टाइम मैंने स्नो को देख ही लिया, बर्फ को देख ही लिया गाइस। अभी टाइम हो रहा है 5:50 और अभी हमने आधा रास्ता क्रॉस किया है, जो हाँ हमें बर्फ मिल चुका है। अभी और ऊपर जाएंगे तो क्या फीलिंग रहेगा गाइस, सीरियसली मजा आने वाला। ये घर के ऊपर तो पूरा बर्फ जमा हुआ, ये देख सकते हो गाइस, पूरा बर्फ जमा हुआ। ओ माय गॉश, ये देखो गाइस, ये देखो, ये देखो, ये है। तो गाइस अभी हम एक प्लेस पे रुके हैं, वहाँ का व्यू देख सकते हो, पूरा बर्फ ही बर्फ जमा हुआ है। और यहाँ का भी व्यू देखो गाइस, ओ भाई पूरा बर्फ ही बर्फ। और यहाँ सामने में देखो गाइस क्या बर्फ जमी हुई है। तो अभी हम चाय पीने के लिए ब्रेक लिए हैं अभी, और यहाँ से ऊपर जाना है। और यहाँ पे कैंपिंग सब है आर्मी लोग का, और सामने बर्फ देख सकते हो। और यहाँ पे फोटो शूट चालू है गाइस, और वहाँ पे हमारा कार लगा हुआ है। और सामने का व्यू देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है। और हाथ पूरा मेरा गल रहा है गाइस, ये देखो हाथ कैसा हो गया मेरा, ओ माय गॉश। सो गाइस बहुत ठंड है और हम अपने शरीर में गर्मी पैदा करने के लिए एक्सरसाइज कर रहे हैं। पैर बहुत गल रहा है, लेकिन हमारे पास हाथ पैर है। गाइस आप अंदाजा लगा सकते हैं कितना ज्यादा ठंड है हमें पास। आप अंदाजा लगा सकते हैं काफी ज्यादा ठंड है इधर, और जितनी दूर तक मेरी नजर जा रही है ना गाइस, उधर बर्फ ही बर्फ है। और मेरा हाथ पैर दोनों काम नहीं कर रहा है बिकॉज ठंड काफी ज्यादा है। तो हमने अभी चाय का ऑर्डर दिया है, तो चाय आते ही पी के हम आगे की ओर बढ़ेंगे। A few moments later. So guys, फाइनली हम गुरुद्वारा लेक पहुंच चुके हैं और अभी हम सबसे
हाई एल्टीट्यूड पे गाइस 18,000 फीट ऊपर है। यहाँ से ज़्यादा फीट है ही नहीं, ये लास्ट फीट है गाइस। और यहाँ से आगे चाइना बॉर्डर लगता है, जो यहाँ से 15 या 16 किलोमीटर दूर है चाइना बॉर्डर। और गाइस यहाँ ना सांस लेने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैं आपको दिखाता हूँ गुरद्वान लेक है कैसा। सो गाइस देख सकते हो ये पूरे चट्टानों पे बर्फ जमी हुई है, और ये है गुरद्वान लेक गाइस। यहाँ पे भी पूरा बर्फ जमा हुआ है गाइस, ये देख सकते हो। जहाँ तक की नजर जा रही है वहां तक की बर्फ जमे, बस आगे वहां पे बर्फ नहीं जमा हुआ है, पूरा पानी में बर्फ जमा हुआ है गाइस। और वहां पे गाइस देखो क्या प्यारा व्यू, एकदम प्यारा व्यू हो रहा है गाइस, काफी मजा आ रहा है। तो गाइस यहाँ सब पब्लिक आना स्टार्ट की थी 2007 में। 2007 में गुरद्वान लेक चालू हो चुका था, तो यहाँ बहुत ही टूरिस्ट लोग विजिट कर रहे थे। तो अभी फॉरेनर बहुत ही कम विजिट कर रहे हैं, तो अभी ज़्यादा इंडियन बांग्लादेश से लोग ज़्यादा विजिट करते हैं। और यहाँ ठंड काफ़ी ज़्यादा है। आई थिंक अभी तो नेट चल नहीं रहा है, फिर भी यहाँ नहीं भी तो टेम्परेचर -6 -7 में रहेगा ही। और हल्का फुल्का सूरज है, जिसमें हमें आराम मिल रहा है। गाइस मैं आप लोग को बता दूं, यहाँ आप जैसे ऊपर आओगे, ये 18,000 लास्ट फीट है, सबसे ऊपर यही है गुरद्वान लेक। तो यहाँ जब आओगे आप, तो यहाँ आपको ऑक्सीजन लेने में बहुत ही प्रॉब्लम होगा, तो आप पॉपकॉर्न रख लो या कपूर रख लो। आई थिंक मुझे बोलने में भी नहीं जम रहा है, ये देख सकते हो। तो क्या पता मेरी वॉइस आपको कैच कर रही है नहीं कर रही है, आई डोंट नो। बट आप जब भी यहाँ आओ पॉपकॉर्न और कपूर रख लो, जिससे आपको सांस लेने में इजी रहेगा। सो गाइस फाइनली हमने फोटोशूट, वीडियो शूट, रील्स कर लिए है, और अभी हम यहाँ से चलते हैं, बिकॉज हवा भी बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और ठंड भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। तो अभी बाहर की ओर चलेंगे। तो आधा घंटा हमें यहाँ दिया गया था, और हमने तो 10 मिनट ही टाइम स्पेंड किया, हमारी फटके हाथ में आ गई। फाइनली हम एक जगह ब्रेक लिए है, यहाँ पे थोड़ा सा उतर के थोड़ा पैर को फ्री कर रहे हैं, बिकॉज बैठे बैठे एकदम जाम सा हो गया है। और मेरे पीछे का नज़ारा देख सकते हो गाइस, एकदम बर्फ ही बर्फ है, क्या मज़ा आ रहा है यार। और गाइस थोड़ा स्नो उठा के देखते क्या फीलिंग आता है, क्योंकि अभी तो मैं स्नो उठाया या गाइस, स्नो उठा लिया। ओह काफ़ी मज़ा आ रहा है यार, मेरा ग्लव्स बढ़ गया, काफ़ी मज़ा आ रहा है यार, क्या मज़ा आ रहा है एकदम। और हवा ठंड ठंड चल रही है। Later. फाइनली अभी गुरद्वान लेक से अपने होटल पे लाचुंग आ गए हैं, और यहाँ से खाना वाना खा के फिर चलेंगे लाचुंग के लिए। 5 hours later. सो गाइज हमने लाचुंग से लाचुंग आ गए हैं, और अब मैं ये ब्लॉग को यहीं पे एंड करता हूँ, और कल से फिर मैं न्यू ब्लॉग स्टार्ट करूँगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल पे नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने भाई को सपोर्ट करना। मिलते हैं मैं कैसे न्यू वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय।